जय हिंद किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके खुद के चैनल किसान जंक्शन पर। किसान भाइयों, आज हम आए हुए हैं करनाल हरियाणा में और आज मैं आपको मिलवाने जा रहा हूं एक ऐसे युवा किसान के साथ जिन्होंने आज लगभग 2 साल से देसी मुर्गी फार्म किया हुआ है, एक डबल FG ब्रीड के नाम से जिस मुर्गी फार्म को चला रहे हैं। मैं उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा कि उसमें क्या फ़ायदा है। उससे पहले किसान भाइयों, मैं चाहूँगा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर भी जरूर करें। मेरा नाम रोहित मुंजाल है किसान भाइयों, और चलिए बिना ज़्यादा देर किए मैं आपको सीधा लेकर चलता हूं हमारे किसान भाई के साथ जो करनाल हरियाणा के रहने वाले हैं। आइए दोस्त। नमस्कार गौरव जी। नमस्कार जी। तो गौरव जी, जैसे कि हम सबसे पहले जानना चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि आपको ये जो देसी मुर्गी का फार्म है करते हुए कितना टाइम हो गया, आपने क्या सोचकर इसकी शुरुआत की, और इसके बारे में बताएं कि इस फार्म में और जो दूसरा ब्रॉयलर मुर्गी का फार्म है उसमें दोनों में क्या फ़र्क होता है। प्लीज़ मैं चाहूँगा एक बार हमारे किसान भाइयों को इसके बारे में ज़रूर बताएँ, शुरू से लेके कि सबसे पहले इसका चूजा कितने का आता है, लागत कितनी आती है, बिकता कितने का है, उसके बारे में बताएँ। देखिए, पहले मैंने शुरुआत की थी ब्रॉयलर से जी। ब्रॉयलर का ऐसा था जी, काम तो सही चल रहा था शुरुआत के दिनों में, तो धीरे धीरे उसमें प्रॉब्लम आने लगी थी। स्टेप बाय स्टेप जो आती है प्रॉब्लम, ब्रॉयलर मुर्गे की जो फीड आती थी जी वो महंगी आती थी जी, जिसके कारण जो हमारे पास माल होता था उसकी कॉस्ट बढ़ जाती थी, और जो हमारी एक्चुअल लागत थी वो उसके हिसाब से जो माल था सही नहीं बिक पाता था, जिसके कारण हमें बहुत घाटा होता था ब्रॉयलर में जी। जो ब्रॉयलर मार्केट में सही रेट का नहीं बिकता था, जिसके कारण हमें बहुत लॉस हुआ जी। तो उसके बाद जैसे आपको लॉस हुआ, उसके बाद आपको इसके बारे में किसने बताया, देसी मुर्गी फार्म के बारे में? ऐसे सर, इसके बारे में मुझे एक मेरे दोस्त ने जानकारी दी कि आप ब्रॉयलर छोड़ के, क्योंकि इसमें नुकसान हो रहा था जी, उसको छोड़ के आप देसी मुर्गी का पालन कीजिए, उसमें बहुत फायदा है जी। तो देसी मुर्गी पे आपने जो ब्रीड को चुना, वो जहां मार्केट में बहुत सारी ब्रीड्स चल रही हैं जैसे कि ग्राम प्रिया हो गया और भी इस तरह की बहुत सारी ब्रीड्स हैं, तो आपने उन सबको छोड़कर ये जो है डबल FG ब्रीड है इसको ही क्यों चुना, इसके बारे में बताएं। डबल FG ब्रीड के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसा आप देख रहे हैं डबल FG का चूजा है जी, इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो सा देसी मुर्गी का जो है चूजा जी, बड़ा होने में, तैयार होने में उसको कम से कम लग जाता है 6 महीने का जी, और इसको कम से कम लग जाते हैं उसी साइज का, उसी वेट में आने में 2 से 3 महीने। 2 से 3 महीने में जी सर। मतलब 2 से 3 महीने में ये कितने वेट पर आ जाता है सर? 2 से 3 महीने में इतने वेट पे आता है जितना देसी मुर्गा आ जाता है। वजन आ जाता है सर इसका लगभग 2.5 से 3 किलो। 2.5 से 3 किलो के आसपास। तो 2.5 से 3 किलो वजन आ जाता है। अगर मैं इसकी बात करूँ, और इसके अंदर क्या खासियत है आपको लगी? इसकी खासियत ऐसी है सर, इसका वेट भी जल्दी गेन होता है जी। सर जैसे कि ब्रॉयलर में बीमारियां आती हैं जी, इसमें बीमारियां ना के बराबर हैं हाँ जी, और जिससे लागत कम होती है जी। लागत कम होने के कारण किसान को फायदा होता है और जिससे उसको दौर पे मुनाफा ज्यादा होता है जी। बहुत बढ़िया सर। अब इसके अलावा सर हमें कुछ और बातें बताएं इसके डबल FG के बारे में आप, कि इसे फीड वगैरह कौन सी खिलाते हैं, फीड कौन सी लगती है इसे? जैसे कि इसको फीड भी फर्नीचर फीड दे सकते हैं जी, बॉयलर की फीड भी दे सकते हैं जी। अगर लगता है फर्नीचर फीड ज्यादा महंगी लगती है हाँ जी, तो उसके लिए हम इसको लेयर की फीड भी दे सकते हैं हाँ जी। और अगर लेयर फीड का भी लगता है अगर किसी किसान भाई को, तो वो घर में कोई भी मक्की हो, बाजरा हो, चावल हो, वो पिसवा के वो भी खिला सकता है, और कोई इसको हरा भी खिला सकता है, हरा चारा भी खिला सकता है हाँ जी। इससे भी इसकी ग्रोथ अच्छी होती है, ये नहीं कि इसकी ग्रोथ कम होगी, इसकी ग्रोथ अच्छी डबल होती है जी जी। तो बहुत बढ़िया सर इसके बारे में बताया। मैं आपको वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपको सर का फार्म विजिट कराऊं, इससे पहले मैं चाहूँगा सर हमें आप इसका जो 1 महीने का या 1 से ज़्यादा का आपके पास बर्ड है उसके बारे में हमें दिखाएं, और जो पूरा बर्ड तैयार हो जाता है वो आप हमें ज़रूर दिखाएं। तो सर इसके बारे में आप जैसे देख पा रहे हैं कि लगभग 2.25 किलो का ये बर्ड है। सर इसके बारे में हमें आप बताएं कि कितने टाइम का ये बर्ड हो चुका है, ये इसके बारे में प्लीज़ बताएं। इसका है सर 1.25 किलो का वेट आने में इसको 1 महीना 10 दिन लग गए हैं। 1 महीना 10 दिन इसको लग चुके हैं इस बर्ड को आने में। तो इससे बड़ा बर्ड भी आपके पास सर? जी सर है हमारे पास। तो चलिए हम उसका वेट भी करते हैं हाँ जी। तो किसान भाइयों, जैसा आप देख रहे हैं लगभग 2.25 kg का ये बर्ड है। गुरु जी आप इसके बारे में बताएं हमें, ये कितने टाइम का हो गया है, इसको कितनी फीड खा ली होगी इसने? ऐसे सर इसको
यहाँ तक वेट गेन करने में इसको लग चुके हैं 2 महीने 15 दिन। 2 महीने 15 दिन इसको लग चुके हैं। तो कितनी फीड ये खा चुका होगा सर अभी तक? ये लगभग खा चुका है सर 5 से 5.5 किलो। 5 से 5.5 किलो फीड खा चुका है। कोई वैक्सीन वगैरह इसकी किया सर अभी तक आपने? हाँ जी, वैक्सीनेशन की है इसकी सर। जी, कौन सी वैक्सीन किया सर इसकी? वैक्सीनेशन इसकी जो सिंपल एंटीबायोटिक आती है वो दी है इसको जी, और लसोटा की वैक्सीन भी दी है। लसोटा की वैक्सीन भी दी है। इसके अलावा कोई दिक्कत नहीं इस बर्ड को? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है सर जी, ऊपर फीड खा रहा है और वेट गेन कर रहा है। जी। तो इसके अलावा सर एक और बात हमें बताएं, जैसे कि एक बर्ड हमने पहले वाला देखा कि वो लाल रंग का था, ये जो है आपका जो बर्ड है ग्रे कलर का दिख रहा है। इसके अलावा जो चिक था वो येलो कलर का था। तो सर इसके बारे में बताइए, किसी भी कलर में आ जाता है? हाँ जी सर, ये किसी भी कलर में आ जाता है सर। जी, और बिल्कुल देसी के जैसा दिखता है। हाँ जी सर, बिल्कुल देसी के जैसे दिखता है। सर देसी में और इसमें क्या अंतर आपको लगा कि इसमें मुनाफे को लेकर या किसान भाइयों के लिए क्या अंतर है इसमें? सर देसी अपनी जगह है जी, और ये अपनी जगह है जी, और ये किसान भाइयों के लिए अच्छी फायदेमंद चीज है, 2 रुपए कमाने की चीज है। तो जैसा आप देख रहे हैं सर के फार्म पे ये अभी ये चूजे इन्होंने नए डाले हैं, ये देखिए। तो सर इसके जैसे हम जानना चाहूँगा मैं आपसे, कितना चिक्स अभी आपने इसमें डाला है और इतना नज़दीक जो बल्ब लगाया है इसका क्या कारण है सर? इसका ये कारण है सर, इनको चूजों को हीट मिलती है जी, हीट के कारण ये सर्वाइव कर पाते हैं। जैसे कि मौसम चेंज होता रहता है, हाँ जी, ठंडा होता रहता है, इनको गर्मी की जरूरत होती है और इनको गर्म रखते हैं जी। तो इसमें आपने अभी कितना चूजा डाला हुआ है सर? इसमें मैंने डाल रखे हैं सर 3000 चूजे फिलहाल आज डाल रखे हैं। जी, 3000 चूजा डाल रखे हैं। ये कितने दिन का चिक्स है सर आपके पास? ये है सर 4 दिन का चिक्स है सर। 4 दिन का चूजा है। हाँ जी, जैसा आप देख रहे हैं ये सर का फार्म है पूरा, ये देखिए ये सर का फार्म है, बिल्कुल जैसे शेड आम ब्रॉयलर की तरह होता है, इन्होंने शेड डाला हुआ है। तो सर आप किसान भाइयों को ये ज़रूर बताएं कि इसमें जैसे आपने चिक्स डाला है तो इसमें 3000 चिक्स डालते हैं आप, इसे कितने टाइम में आप सेल करते हैं? सर 3 महीने में बड़ा हो जाता है और 3 महीने बाद इसको सेल कर देते हैं। 3 महीने बाद आप इसे सेल कर देते हैं। तो ऐसे आप साल में कितनी बार ये चिक्स डालते हैं? साल में मैं सर 4 बार चिक्स डालता हूँ जी, और जिसमें मेरे को अच्छी आमदनी होती है सर। जी, तो 4 बार चिक्स डालने में लगभग जैसे साल में आप 12000 चिक्स इसमें डालते हैं। हाँ जी सर। तो किसान भाइयों को आप ये जरूर बताएं सर कि 12000 चिक्स डालने में लगभग पर बर्ड कितनी आमदनी हो सकती है, जो अगर एक अंदाजा की बात करें हम? पर बर्ड आप अंदाजा लगा लीजिए, पर बर्ड आपको पड़ जाएगा 150 रुपए के अंदाजे के हिसाब से लगा लीजिए आप। 150 रुपया आमदनी पर बर्ड की आ जाती है। तो इसमें अगर किसी किसान भाई को चिक्स चाहिए, चूजे चाहिए, तो उसके लिए आप प्लीज़ हमें बताएं किसान भाइयों को कि इसकी पहचान कैसे होगी, या कोई किसान भाई अगर लेना चाहता है तो ये चूजा वो कहाँ से खरीद सकता है, प्लीज़ उसके बारे में ज़रूर बताएं। इसके लिए सर जो भी किसान भाई हैं जो पहली बार अपना काम करना चाहते हैं इस फील्ड में, तो वो इसको पहले अच्छी तरह देखे, अच्छी तरह उसको परखे कि किस हिसाब का ये चिक्स है जी। और क्योंकि मार्केट में कई ऐसे हैं लोग हैं जो ऐसी नकली ब्रीड देके उनको ठग रहे हैं जी। इसलिए अगर किसी भी किसान भाइयों को अगर ये बिजनेस स्टार्ट करना है, शुरुआत करनी है, तो हम भी उसको चिक्स अवेलेबल करा देते हैं और हमारी पूरे भारत में भी सप्लाई जाती है जी। और उसको कहीं से भी कहीं पे भी हो भारत में, वहाँ उसको सप्लाई कर दी जाती है जी। तो इससे किसान भाइयों को सर आप एक बार ये जरूर बताएं जाते जाते कि जैसे कि ये चिक्स डाल लेते हैं, इसकी मंडी वगैरह बेचने की कहाँ पर है और इसको कैसे आसानी से बिक जाता है क्या? हाँ जी सर, ये आसानी से बिक जाता है पूरे भारत में इसकी मंडी है, कहीं पर भी आप लगा लीजिए, न्यू दिल्ली, बेंगलोर, कोलकाता, हर जगह इसके मंडी है, वहाँ पे कहीं पे भी ये बिक जाता है आसानी से जी। इसके चिक्स का क्या रेट है सर? चूजा क्या रेट में किसान भाई को मिल सकता है? चिक्स का रेट ऐसा है सर, क्योंकि ये मंडी की आइटम है, कम से कम इसका रेट हो 25 से 27 रुपए के तक का भी हो सकता है जी। इसका रोज का रेट है सर जी। जैसे कि काफ़ी किसान भाई जो छोटे स्तर पे से शुरू कर सकते हैं, जैसे कि कोई भी किसान है जो 2000 या 3000 की कैपेसिटी नहीं रखते हैं, तो क्या वो 200 या 400 चिक्स से या 300 चिक्स से स्टार्ट करना चाहें, क्या उसमें अभी आप उनकी मदद करते हैं? हाँ जी सर, जरूर सर। जो भी कोई किसान भाई है जो अपना शौक के तौर पे भी पालना चाहते हैं, चाहे कोई 200 से 300 चिक्स से पालना चाहते हैं शौक के तौर के लिए, हम उनको भी हेल्प करते हैं, उनको भी प्रोवाइड कराते हैं। तो किसान भाइयों, ये थे हमारे साथ गौरव जी करनाल हरियाणा से। किसान भाइयों, पूरे भारत में कहीं पर भी अगर आपको चिक्स लेना है तो गौरव जी का नंबर नीचे डिस्प्ले हो रहा है। इसके अलावा किसान भाइयों, अगर अभी तक आप हमारी ऐप किसान जंक्शन के साथ नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जुड़े। हमारी ऐप को डाउनलोड करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पर जा सकते हैं, ये पूरी सेटिंग्स आपको दिखाई जा रही हैं। इसके अलावा आप हमारे साथ हमारी वेबसाइट www
www.kisanjunction.in के साथ भी जुड़ सकते हैं। अपना फार्म जरूर भरें। हमारा केवल और केवल इतना सा मकसद है कि कैसे हम पूरे भारत के किसानों को संगठित करें और हमारे द्वारा खेत में पैदा किया गया अनाज कैसे हम डायरेक्टली कस्टमर तक पहुंचा पाएं। हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद किसान भाइयों। जय हिंद, जय भारत।